होशियार हो जाओ, ये जमाना तेजी से गुजर रहा है। दिल की हर धड़कन के साथ तुम अपनी कब्र से करीब तर होते चले जा रहे हो। एवरी मिनट विच इज पासिंग इट इज ब्रिंगिंग यू नियरर टू योर ग्रेव। स्टैंजा मैं आपको पढ़कर सुना रहा हूं। आर्ट इज लॉन्ग एंड टाइम इज फ्लीटिंग and our hearts, though stout and brave, still like muffled drums are beating funeral marches to the grave। कोई जर्नैल उसका जब इंतकाल हो जाता है, उसकी लाश को लेकर जाते हैं, उसके कफन को, तो उसके साथ ही बैंड बजता है। बैंड की हर जो बीट है उसके साथ वो जनाजा कब्र से करीब तर हो रहा है। वही बीटिंग ऑफ द हार्ट है, दिल की हर धड़कन के साथ तुम अपनी मौत से करीब तर हो रहे हो।